हेलो एवरीवन। आज हम देखने जा रहे हैं साउंड ऑफ म्यूजिक का एपिसोड नंबर 1। साउंड ऑफ म्यूजिक एक नया कोरियन ड्रामा है जो कि मैजिक के ऊपर बेस्ड है। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि मैं कंटिन्यूस इस सीरीज पोस्ट करती जाऊंगी। अब ड्रामा की जो मेन लीड है वो है लियोल और यूनी और नाइलडोंग। अब एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि कुछ लड़कियां बात कर रहे थे। मैजिशियन की ट्रिक बहुत कमाल का है ना, और रियलिस्टिक भी है। अब लियो अपनी मैजिक से एक लड़की को बीच से काट देता है, और ये बात जिसो अपनी फ्रेंड को सुना रही थी, और सारे गजब की ट्रिक्स वो दिखा रहा था, जहाँ बहुत सारे ब्लू बटरफ्लाई आ जाते हैं और मैजिक ट्रिक्स शुरू हो जाता है। और वो मैजिशियन हमेशा अपना मैजिक शुरू करने से पहले पूछता है कि डू यू बिलीव इन मैजिक। और फिर लियोल का मैजिक ट्रिक बोलती है कि उसके हाथ में ऊँट दिखा जाता है, और बिना पैर लगाए चल सकती हो तुम, हवा में उड़ सकती हो तुम। यूनी कॉलेज की तरफ भाग रही थी और टीचर अटेंडेंस ले रहे थे। अब यूनी भाग के आते टाइम स्टैंड में किसके साथ टकरा जाती है, जिस वजह से उसकी पैंट फट जाती है। अब जिसके साथ वो टकराई थी वो था ड्रामा का मेल लीड नाइलडोंग। अब रोल कॉल के टाइम यूनी पहुंचती है तो टीचर उसे लेट आने के लिए पीछे खड़ा रहने के लिए बोलते हैं। अब नाइलडोंग भी लेट आता है तो उसे देख के उसे भी पीछे खड़ा कर देते हैं। अब जब टीचर को पता चलता है कि इस स्कूल का टॉपर है, उसके पास खुद जाके उसे बैठने के लिए बोलते हैं, और इसी के बहाने अब यूनी को भी बैठने के लिए मिल जाता है सीट। अब आज कॉलेज का पहला दिन था, इसलिए यूनी अपनी मॉम को टेक्स्ट कर रही थी क्लास कैसा चल रहा था। अब ये दोनों डेस्कमेट थे और आज की क्लास में अब यूनी लॉन्च के टाइम कुछ खाना छुपा के टिफिन से पैक कर रही थी। अब जो और स्टूडियो उसे बुली करते हैं और टिफिन नीचे गिर जाता है। अब जीसो पूछती है कि हमेशा तुम्हारा डेस्क में म्यूट क्यों रहता है, तो नाइलडोंग बोलता है कि मुझे क्यों पूछ रहे हो, अच्छा होगा उसे जाके पूछूंगी। अब टिफिन यूनी बैग में रख रही थी। अब ये दोनों को बात से हमें यहाँ मालूम पड़ता है कि ये मैथ में बहुत अच्छी थी, मतलब अच्छा परफॉर्म करती थी। जो सब्जेक्ट में ये नाइलडोंग से भी बहुत बेटर था। अब पार्ट टाइम पोस्ट के लिए ये पढ़ के यहाँ जॉब करने के लिए अंदर जाती है और जॉब करती है, और जॉब के टाइम में ये अपनी टाइम मैनेज करने के लिए पढ़ाई भी कर रही थी। ये देखती है कि सफाई के टाइम कोई बर्गर आधा खा के छोड़ के गया है। अब साफ करते टाइम वो बर्गर खाने की कोशिश कर रही थी, मतलब शायद वो गरीब होगी, वो सब हमें आगे पता चलेगा। तब हम देखते हैं कि शॉप का ओनर आ जाता है, तो उन्हें उसे देख के वो सब डस्टबिन में फेंक देती है। अब काम खत्म होने के बाद ओनर उसे 5000 वॉन देता है आज के लिए। वो पैसा देख के बहुत खुश हो गई थी, क्योंकि क्या क्या खरीदेगी वो सब सोचती हुई जा रही थी। अब पैसा हवा से उड़ने लगता है। अब उसे पकड़ने के लिए वो पीछे पीछे भाग जाती है। अब पीछे भागते भागते यूनी जहाँ पहुँचती है उस जगह की हालत कुछ ऐसा था जैसे कि बहुत दिन से वो वहाँ कोई नहीं गया था। वो बहुत डम्पयार्ड जैसा लग रहा था। अब तब देखती है कि नोट लियोल के हाथ में है। अब लियोल उसे पूछता है कि डू यू बिलीव इन मैजिक। अब यूनी उसे देख के बहुत डर जाती है, तो चिल्ला के सीधा अपने घर की तरफ भागती है। कहते हैं कि यूनी के घर में सिर्फ उसकी छोटी बहन थी। सुबह टिफिन जो पैक करके ये ला रही थी वो सब उसकी बहन के लिए थी। घर में कुछ भी खाने का सामान नहीं था। दोनों स्कूल में जो लंच करके आए थे वही भी उनका डिनर का काम चल जाता था। यूनी देखती है कि उसके पॉकेट में एक इनविटेशन कार्ड है जिसमें बटरफ्लाई मार्क भी था। अब घर का ओनर आके रेंट मांग रही थी, टाइम पे नहीं दोगी तो इस बार घर से निकाल दूंगी बोलती है। ये हमें पता चलता है कि यूनी के पापा बहुत दिन से घर वापस नहीं आए थे। अब यूनी को ये बात मालूम भी था कि वो नहीं आएंगे। अब जिसो बोलती है कि चलो इसके साथ कुछ फन करते हैं। अब जानबूझ के एक 5000 का ओन गिरा देती है नीचे, तो यूनी वो नोट उठा के अपनी पॉकेट में रख रही थी। तब नाइलडोंग आ जाते हैं, तो ये दोनों आके नाइलडोंग को बोलते हैं कि मेरे नोट नहीं मिल रहे, चलो जाने दो जो भी हुआ। अब नाइलडोंग देखती है कि यूनी के हाथ पॉकेट में है। अब यूनी डर के मारे कांप रही थी। अब रात में यूनी स्टोरी कर रही थी अकेली, तब उसे गिफ्ट देख के याद आती है कि बचपन में कैसे उसके पापा उसके लिए गिफ्ट लाए थे। अब सपना देखती है कि एक आलिशान घर में वो और उसके पापा और बहन। जब सपना टूट जाती है और रियलिटी में आ जाती है, और फिर से वो 5000 नोट के लिए तलाश में चली जाती है, जहाँ फिर से वो लियोल से मुलाकात होती है। लियोल उसे बोलता है कि मेरी इनविटेशन तुम एक्सेप्ट करके आगे, थैंक यू। अब कौन सा इनविटेशन ये पूछने पर इसे मालूम होता है कि लियोल बोलता है कि मुझे झूठ मत बोलो, क्योंकि तुम्हारी पॉकेट चेक करो, वही इनविटेशन कार्ड पॉकेट में था। अब यूनी बोलती है कि मेरे पैसा कहाँ है, मैं पैसे के लिए ही यहाँ आई थी, मुझे वापस कर दो। अब लियोल और नोट के
प्लेन पेपर से बदल देता है और ये देख के यूनी गुस्से हो जाती है, तो ये नोट को डबल कर देता है। अब यूनी एक नोट लेके चली जाती है वहां से। तब लियोल उसे रोक के सूलेस मान के बोलता है कि अगर देख के चलोगी नहीं तो ऐसे नीचे गिर जाओगी। अब ये सब सुन के यून फिर से भाग जाने की कोशिश कर रहा था और अचानक से बबल आ जाती है, रुक जाती है और ये बबल यूल क्रिएट कर रहा था और ये बबल पैटर्न से उसे बांध दिया था। अब वो पैसे से वो कुछ सामान खरीद के खाना बनाई थी दोनों के लिए। अब एक न्यू पैंट भी खरीद ली थी। उसकी न्यू पैंट देख के ये दोनों से बुली करते हैं रास्ते में और ये सब नायलडम दूर से देख रहा था। अब क्लास आके उन्हें सोच गई थी। अब नायलडम उसे घूर रहा था थोड़ा बहुत। जब उन्हें आंखें खोलती है तो देखती है कि नायलडोंग उसे देख रहा था, तो ये मैटर को अवॉइड करने के लिए अब नायलडोंग उसे मैथ की एक प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए बोलता है। अब यूनी अपनी ओनर को अच्छा इंसान सोच के अपनी प्रॉब्लम बताती है कि मेरे पापा कुछ दिनों से घर पर नहीं है, क्योंकि वो जिस कंपनी से मतलब जो टॉय कंपनी से काम करते हैं वहाँ झूठा इंजाम लगाया गया था उनके ऊपर कि वो बहुत कर्जा ले चुके हैं, तो जिससे अब उनको छुपना पड़ रहा था। आप मुझे कुछ पैसे उधार देंगे तो मैं सही टाइम पे आपको चुका दूंगा। तो आदमी पैसे तो देता है, पर ये सब सुनने के बाद ये गलत तरीके से यूनी को टच कर रहा था। अब यूनी हेल्प के लिए चिल्ला रही थी और वहाँ योल पहुंच जाती है और अपनी कोट की मदद से कुछ मैजिक ट्रिक्स करके उसे गायब कर देता है। अब दूसरे दिन वो सब बंद था देख के अब यूनी स्कूल में भी वो मैजिशियन के बारे में सुनी थी पहले से। अब योल के पास जाती है तो योल उसे कॉफी पीने के लिए देता है। वो आदमी कहाँ गया ये पूछती है तो योल बोलता है मुझे भी नहीं पता कहाँ गया है। अब योल दोबारा सब सवाल पूछता है कि डू यू बिलीव इन मैजिक। अब यूनी इरिटेट होकर बोलती है कि कितनी बार बोलूंगी मैं कि मुझे बिलीव नहीं है मैजिक के ऊपर। तब योल अपनी लॉकेट से कुछ करती है जो कि एक ब्लू बटरफ्लाई निकल जाती है और वो ब्लू बटरफ्लाई जिस बॉल को टच करती है वहाँ लाइट आ जाती है। तो देखते देखते पूरा पार्क जो कि डोमपेट था अब मैजिकल गार्डन से बदल गया था। अब यूनी से पूरा गार्डन घुमाता है। अब वो सब देखने के बाद यून बहुत खुश हो जाती है और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। नेक्स्ट एपिसोड में जल्दी ही अपलोड करूंगी, जुड़े रहिए हमारे साथ। थैंक यू।